मंगलाचार्य जी, मैं एक आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगा कि जो मंदिरों में अरबों खरबों रुपए का सोना और जो संपत्ति है आती है दान के स्वरूप में, अगर उस संपत्ति का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए तो इस देश की हालत बदल सकती है। देखिए जी, ये मंदिर में यकीन करने वाले लोग कहते हैं कि कण कण में भगवान, और ये जो मंदिर में पैसा आता है ना, ये भगवान के नाम पर आता है। तो जिसके कण कण में भगवान व्याप्त है ना, उन्हीं का धन है वो। मगर ऐसा होता नहीं। धन ईश्वर के नाम पर जो इकट्ठा होता है, देवी देवता के नाम पर जो इकट्ठा होता है, पाखंडों के नाम पर जो इकट्ठा होता है, जिसके कैद में वो मंदिर है, वो तिजोरी है, वो उसी का होता है। आज हमारा देश आर्थिक संकट से जूझ रहा है। अभी आपको पता होगा, 8 साल पहले की बात है, थाईलैंड की इकोनॉमी गच्चे खाने लगी थी। तो एक बौद्ध भिक्खु आया, और वो बौद्ध भिक्खु आया जिसने कितना टन सोना अपने देश की इकोनॉमी को उबारने के लिए दे दिया। आज उस भिक्खु की पूजा होती है। क्या कोई ऐसे जमीर वाला बौद्ध भिक्खु के जितने जमीर वाला हमारे देश में क्या एक भी मंदिरधारी नहीं है? क्यों नहीं है? क्योंकि उनको देश से कोई मतलब नहीं। ये धन संग्रह जो मंदिरों में जो लोग कर रहे हैं, उनका देश से कोई मतलब नहीं, राष्ट्र से कोई मतलब नहीं, मानव कल्याण से कोई मतलब नहीं, लोक कल्याण से कोई मतलब नहीं। उनको मतलब है तो खाली अपनी पेट पूजा से। अपना बैंक बैलेंस बनाओ, अपनी पीढ़ियों का बैंक बैलेंस बढ़ाओ, और इस देश के आम लोगों को, जिसका धन हमारे यहाँ आना है, उसे अंधविश्वास में फंसाओ। तो ये आपने ठीक ही सवाल किया कि ये जो सारा पैसा है, ये अगर भगवान के नाम पर आता है तो फिर तो राष्ट्र का हो गया। तो इसका राष्ट्रीयकरण होना चाहिए। और जो हमारे देश की समस्या है, आज की सबसे बड़ी समस्या एजुकेशन की। आज एजुकेशन के बहाने से इस देश के भूमि पुत्रों को, इस देश के मूल निवासियों को, इस देश के बहुजनों को अनपढ़ बनाने के षड्यंत्र चल रहे हैं। और उन्होंने अपनी शिक्षा प्राइवेट स्कूलों की फौज अपने बच्चों के लिए अलग खड़ी कर ली है। उनको आबाद करने के षड्यंत्र चल रहे हैं। तो ये जो पैसा है ना मंदिरों में पड़ा है, आप उसको अंदाजा नहीं लगा सकते। इतना भारी हमारी जो इकोनॉमी है वो फेल है मंदिरों की वजह से। अमेरिका का सारा पैसा या विदेश का कोई भी कंट्री, उसका सारा पैसा ओपन है और उनकी इकोनॉमी में वो काउंट होता है। हमारे देश का सारा पैसा सब मंदिरों में इकट्ठा हो रहा है, वो हमारी इकोनॉमी के अंदर कहीं काउंट ही नहीं होता। ये हमारी बर्बादी का कारण है। जितना जल्दी हो इस देश के कर्णधारों को इस सारे मंदिरों में से सारा धन निकाल करके रिजर्व बैंक में डाल देना चाहिए। देखते हैं कि हमारी इकोनॉमी, भारतवर्ष की इकोनॉमी जो गच्चे खा रही है, जो धक्के खा रही है, आप देखना दुनिया की नंबर 1 इकोनॉमी बन के खड़ी हो जाएगी। अब देखना यह है कि राष्ट्र निर्माण करना चाहते हैं या मंदिर में कुछ खास लोगों के लिए गल्लों का निर्माण करना चाहते हैं। आज ये संदेश है कि मंदिर की तरफ मत जाना। मंदिर जाओ तो पैसा मत चढ़ाना। पैसा बहुत गंदी चीज है। पैसा, इसको तो द्रव्य कहा गया ना संस्कृत में। रूपकाणी, रूप, बड़ा रूपवान होता है ये मुद्रा, इसलिए उसको रुपया कहा गया। ये इसको तो थूक भी लगाता है ना आदमी, जब नोट गिन रहा है ना, थूक लगा रहा है, बच्चा मुंह में रख लेता है। अभी मैं टॉयलेट से आया हूँ निकल के, तो मेरे साथ गया था ना पैसा, फिर अंदर से आया ना पैसा, वो जो अंदर गैस निकलती है वो भी गई ना उसके साथ। तो ये पैसा तो बड़ी गंदी चीज है। ये मंदिर में कभी मत चढ़ाना। मंदिर में चढ़ाना है तो श्रद्धा का आधार बना के, द्रविड़ भाषा में एक शब्द है पूजा। उसका अर्थ क्या है? पूजा का मतलब किसी के सम्मान में पुष्प करना, पुष्प अर्पित करना। तो भैया मंदिर में जाओ तो पुष्प अर्पित करो। अगर आप अपने इष्ट देव को, अपने प्रभु को, अपने पिता परमेश्वर को सम्मान व्यक्त करना चाहते हैं, वो धन से प्रसन्न नहीं होते। धन को तो माया कहा गया है, धन को तो धोखा कहा गया है। आप वहां पे क्या अर्पित करेंगे? पुष्प अर्पित करें, चाहे पीले पुष्प अर्पित करें, चाहे गुलाबी पुष्प अर्पित करें, चाहे सफेद पुष्प अर्पित करें। आज हमने ये संकल्प लिया कि अगर पहले तो मंदिर में जाने की जरूरत नहीं, और अगर वहां जाते हो तो पैसा चढ़ाने की जरूरत नहीं। ये कोई भूखे नंगे नहीं है जो आप इनको पैसा दे के आते हो।
ये खूब संपन्न लोग हैं, आप तो उनके मुकाबले कुछ भी नहीं हो, उल्टा दरिया बहाते हो। अरे वहां जाओ, पुष्प चढ़ा के आओ, माथा टेक के आओ, हृदय पर अपने दोनों हाथ रख के उनको प्रणाम करो और उनको कहो कि टाटा, अब हमारी वजह से जो तुम्हारा बैंक बैलेंस बनता था अब उसमें शुरू हो जाएगा घाटा। तो ये जो हमारा एक संदेश है, इसको अन्यथा ना लेना। अपना भविष्य सुरक्षित करना है तो अपने आप को मंदिरों से बचा के रखो, अपने बच्चों पे ध्यान रखो, उनके बच्चे किन किन के साथ वो रहते हैं, तो सारी स्थिति सुधर जाएगी। आज मंदिर मुक्त समाज चाहिए। वो मंदिर कैसा? जहाँ अंधविश्वास पलता हो, जहाँ लोगों को लूटने का, ठगने का यंत्र चलता हो। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं सम्यक इंडिया टीवी, जो बहुत जल्दी अपने दायित्व को पहचान कर मैदान में है, आगे आने वाले समय में हम देखेंगे कि इस सम्यक टीवी के माध्यम से, सम्यक इंडिया टीवी के माध्यम से समाज में एक वैचारिक क्रांति का जो अभियान शुरू हुआ है, उसका असर सर पर जादू की तरह चढ़कर बोलेगा। ऐसी हमारी आशा है, ऐसी हमारी अपेक्षा है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धस। बहुत बहुत साधुवाद बोधाचार्य जी का। अब मानसिक गुलामी से आप सभी को दूर होना है, शिक्षित होना है। आज जिस तरीके से बताया कि मंदिरों से दूर रहना है, तो आप सभी को अगर ये जानकारी अच्छी लग रही है, वीडियो अच्छी लग रही है, तो सभी के साथ शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। जय भीम।